अरे वाह! बाबू ने तो दीवार इधर से अच्छी तरह से खड़ा कर दिया है। ये देखो दीवार तो खड़ी हो गई है। अब इस पर मिट्टी का और लेप लगाना होगा ताकि यह लकड़ियाँ अच्छी तरह से इसको एक दूसरे के सपोर्ट में आ जाएँ और पूरा दीवार का काम करे। इस तरह से हमारे जितने भी यह वर्ल्ड विलेज कंस्ट्रक्शन का काम हुआ है, जितने भी दिख रहे हैं, सेम उसी प्रकार से यह भी इस एलिफेंट के लिए, इसके मेन एलिफेंट के लिए यह घर बनाया जा रहा है। अब हम चल रहे हैं, इस पर मिट्टी लगाने का काम कर रहे हैं। ऐसे प्यार से इस पर हम मिट्टी लगाएंगे। ऐसे मिट्टी लगाते लगाते हम इसको एकदम मजबूत बना देंगे ताकि यह जो है कंस्ट्रक्शन का काम हमारा आसानी से हो सके, एक नया घर बन करके तैयार हो जाए, जो कि इन सभी मिनी एलिफेंट और एलिफेंट यानी दोनों एलिफेंट के लिए, उसकी मदर एंड सन, मम्मी और उसके बच्चे के लिए यह घर बन करके तैयार हो जाए। इस पर आहिस्ता आहिस्ता हम ऐसे मिट्टी का लेप लगाते जाएंगे। ये मिट्टी का लेप ऐसे लगाने से ये क्या होगा, पूरी तरह से एकदम मजबूत हो जाएगा, मजबूती हो जाएगी और पूरी तरह ये दीवार बन करके तैयार हो जाएगी। ये देखो हमने मिट्टी को अच्छी तरह इस लकड़ी पर लगा करके घर की दीवार को तैयार कर दिया। देखो देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। इधर भी हमने मिट्टी उसी प्रकार से लगाया जैसे कि हमने इधर साइड लगाया था। दोनों तरफ मिट्टी को हमने लगा दिया। अब थोड़ा-थोड़ा इसमें चिकनाई लाना है ताकि यह मजबूती तरह देखने में बढ़िया लगने लगे और इसके ऊपर हम इसी प्रकार से टिन रखेंगे जैसे कि रैबिट कितने बढ़िया तरीके से, पीकॉक भी अपने घर में है, ओहो पैरोट भी है। उसी तरह यहाँ पर हम एलिफेंट के लिए देखो, एलिफेंट कितने गुस्से में यहाँ पर गिर गया है। एलिफेंट के लिए भी हमने घर बना दिया यहाँ पर। सॉरी, इस एलिफेंट के लिए भी हमें यहाँ पर घर बनाना है। अब इस दीवार पर हल्का-हल्का हम रख करके कुछ इसकी डिज़ाइन को बनाने की कोशिश करते हैं ताकि यह देखने में बढ़िया लगे और टिन को रखने में इसका लेबल बन सके। यहाँ पर जो गैप है, इस गैप में हमने मिट्टी रखा, हल्का से इसको ऐसे-ऐसे सहला दिया ताकि यह चिकनी भी बन जाए और अच्छी भी बन जाए, देखने में भी काफ़ी अच्छा लगे। इस तरह से इसकी नकाशे को यानी डिज़ाइन को तैयार करते हैं। अब यह अच्छी तरह से लगभग सीधा और बढ़िया हो गया है। ये हल्का-हल्का जो कमी है, इसको ऐसे सहला-सहला करके हम सीधा करने का प्रयास करेंगे। ऐसे करने से यह जो है, इसका जो नकाशा यानी डिज़ाइन है, बहुत अच्छा तरीका से बन कर के तैयार हो जाएगा। इसके शेष पार्ट को भी हम इसी तरह से सहला-सहला करके आहिस्ता-आहिस्ता हाथों से जो खुरदुरा भाग है, उसको अच्छी तरह से प्लेन बना देंगे, ताकि यह देखने में काफ़ी अच्छा लगे। प्यारा-सा घर एलिफेंट के लिए बन कर के तैयार हो जाए। इधर की साइड की हमने जितनी सुंदरता होनी चाहिए, उतनी सुंदरता हमने कर दिया। ये देखिए, अब रह गया शेष पार्ट की इधर वाले भाग का भी सुंदरता हम करने की कोशिश करते हैं। इधर भी हम हल्के-हल्के अंगुलियों से इसको सहलाने की कोशिश करते हैं ताकि इधर भी जो खुरदुरा भाग है, उसमें भी चिकनाई आ जाए। इस प्रकार से करने से इसके जो है शेष भाग में चिकनापन आ जाएगा और दीवार देखने में काफ़ी सुंदर और मजबूत नज़र आएगी। ये देखिए, हमने इसमें भी चिकनाहट ला दिया और इसका जो है बहुत अच्छे तरीके से दीवार बन कर के तैयार हो गई। दीवार के आगे वाले भाग को भी इसी तरह से हाथ की उँगलियों से प्यार से सहला करके सीधा बना देंगे ताकि ये देखने में काफ़ी सुंदर नज़र आए।
इस वाले भाग को भी ऐसे ही बना देंगे। ये देखिए, अब यह देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। और इसी प्रकार से हम यह जो है दीवार का काम हमारा पूरा हुआ। और जो हल्का-फुल्का रह जाएगा उसको भी हम अपनी आवश्यकता अनुसार करते रहेंगे। लुक हमारे हिसाब से बन करके तैयार हो गया है, जो कि दीवार का काम हो गया है। इस टिन को रखते हैं ताकि हमारा कंस्ट्रक्शन का काम पूरा हो सके। ये देखिए, हमने टिन को इस प्रकार से इस पर रख दिया। देखिए कितना प्यारा हमारा घर दिख रहा है। यह बन करके तैयार हो रहा है। थोड़ा से पोर्शन खाल है, इस पर हल्का से मिट्टी रखेंगे तो यह भी इसके लेवल का हो जाएगा। इस भाग पर हल्का मिट्टी की आवश्यकता है, क्योंकि यह भाग जो है टिन रखने के बाद खाली दिख रहा है, कहीं ढलान दिख रही है, दबा हुआ दिख रहा है। इसलिए यहाँ पर हल्की सी मिट्टी रख करके इसके लेवल को ऊंचा कर देंगे, जिससे कि पत्रे को टिन को रखने में आसानी हो सके। हमने यहाँ पर हल्की सी मिट्टी रखकर इसके लेवल को ऊंचा बना दिया। अब हम इसको उठाकर फिर रखने की कोशिश करते हैं, देखते हैं हमारे अनुसार यह बन करके सेट हुआ कि नहीं हुआ। ये देखिए, अब इसका लेवल ठीक ठाक हो गया है। अब हम लगभग इस भाग पर मिट्टी लगा कर इसको पैक करते हैं। मिट्टी लगा करके इसको पैक करने का काम करते हैं। इस तरह से इसको पैक कर देंगे ताकि यहाँ से कोई जानवर या हवा इसमें घुस करके घर को कोई नुकसान न पहुँचाए। इस प्रकार से हम यहाँ पर भी मिट्टी लगा करके इसके भाग को एकदम सुरक्षित कर देते हैं। ये देखिए, हमने इसको सुरक्षित कर दिया मिट्टी को लगा करके। इस टिन के जॉइंट पर हल्का-हल्का मिट्टी रख देते हैं ताकि यह अपने स्थान से खिसके। इस जॉइंट वाले भाग पर हम हल्का-हल्का मिट्टी रखने का प्रयास करते हैं। मिट्टी लगा देने से यह जॉइंट जो है पूरी तरह से पैक हो जाएगा और इधर से कोई हवा आने-जाने का डर नहीं रहेगा, जिससे कि हमारा घर आंधी या तूफान आने पर उड़ेगा नहीं। ये देखिए, इधर तो लगभग स्पैरो सॉरी रैबिट जैसा घर बन करके तैयार हो गया। इसमें यह एलिफेंट दोनों एलिफेंट रहेंगे। एक समस्या यहाँ पर है कि इस भाग को कैसे पैक किया जाए, क्योंकि यह टिन छोटा है, लेकिन इसके लिए हमारे पास एक आइडिया है। आइडिया ये है कि इस लकड़ी को उठा करके हम वहाँ पर ऐसे रख देंगे। रख करके इस स्थान को पैक करेंगे, फिर मिट्टी लगा देंगे। इस पर एक के बाद एक लकड़ियों को ऐसे सजा देंगे ताकि मिट्टी रखने के बाद मिट्टी इसके अंदर गिरे ना। इस लकड़ियों को पूरी तरह से इस गैप में भर देंगे। ये जो गैप था इसको हमने लकड़ियों से अच्छी तरह से भर दिया। अब मिट्टी उठाएंगे, मिट्टी को उठा करके इस गैप में लगा देंगे। ऐसे ऐसे इसको चारों तरफ लगा करके पैक कर देंगे। ये देखिए, यह अच्छी तरीके से मिट्टी लगने के बाद पैक हो जा रहा है, जो कि हमारा छत का काम करेगा। मिट्टी लगा देने से ये लकड़ियाँ मजबूत हो जाएंगी। यहाँ पे एक होल था, हमने इस होल को भी बंद कर दिया। ये देखिए, अच्छी तरीके से यह मिट्टी लगने के बाद पूरा मजबूत हो जाएगा। यह नहीं दिख पाएगा यह टीना छोटा था या बड़ा था। इस प्रकार से इसको अच्छी तरह से लिपाई कर देंगे, सहला करके ऐसे। ये देखिए, हमारा जो है छत पूरी तरह से पैक हो गया और हमारा घर भी बन करके तैयार हो गया। अब देखते हैं हाथी जो कि गुस्सा में यहाँ सोया था,
चलो एलिफेंट, तुम्हारे लिए हमने प्यारा सा घर बनाया है। आहा, आ जाओ, चिढ़ाड़ो मत, चिढ़ाड़ो मत। चलो तुम भी अपनी मम्मी के पास जाओ, चिढ़ाड़ना मत। वाह, इन लोगों के लिए प्यारा सा घर यहाँ पर बन गया। अब इन लोगों के लिए भी यहाँ पर घर बनाना है, जो कि नेक्स्ट पार्ट में हम आप लोगों से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय। आप लोग वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करिए।